नमस्कार, अपने नए YouTube चैनल पर सभी भाइयों का स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में थोड़े हैवी रेट के सूट होंगे, वे मैं आपको दिखा देती हूँ। देखो, इसका है वो गाजरी कलर, इसका ऑर्गेंजा का फैब्रिक है और यो बनारसी, उसमें इसका यो डिजाइन दे रखा है। तीन ये बटन से दे रखे, लटक से दे रखी हैं। पूरे सूट में यो डिजाइन आओगा, यो गले पे दे रखे हैं। पूरी इसकी बेबे लेंथ होगी, लंबाई चौड़ाई पूरा प्रो साइज होगा। और यो दे रखा है बेबे, इसका घेरा, घेरे पे यो बॉर्डर दे रखा है और बॉर्डर के नीचे या कॉटन की इसे एक कलर की लेस दे रखी है। और जो बॉर्डर पे लेस दे रखी है, ये है इसकी बाजू, बाजू पे भी दोनों तरफ ना या लेस आओगी कॉटन की, जो आज के उसमें चल रही है अटेंड में। यो इसका फ्रंट है और यो इसका बैक है, और बैक में आप तक दिखा देती हूँ। बैक में यो कॉटन का यो लेस सीधे रखी, इसमें यो डिजाइन आओगा बैक की साइड में। और इसकी जी यह है इसकी बॉटम, इसकी बॉटम है संटून में, जो पेवर संटून हुआ है टॉप क्वालिटी का, संटून में इसकी बॉटम दे रखी है और बिल्कुल जीरो मैचिंग है, कलर कुल भी डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल जीरो मैचिंग है इसकी। और इसकी चुन्नी तो वैसा आप देखोगे तो वाह वाह हो जाओगी। इसकी या पेवर की चुन्नी है, पेवर की इसकी चुन्नी है, चुन्नी में बीच में यो कॉटन धागे का डिजाइन दे रखा है। देखो पूरी चुन्नी में यो डिजाइन है और फोर साइड इसमें या कॉटन की लेस दे रखी है, फोर साइड दे रखी है और बॉर्डर पे थोड़ी या बड़ी लेस दे रखी है और गंजा के फैब्रिक में, या दोनों तरफ दे रखी है और दोनों तरफ बराबर में या कॉटन वाली दे रखी है। पेवर का इसका दुपट्टा है पूरा 2.25 मीटर का, आप जैसी मर्जी आप सिलवा के डाल सको हो। देखो जो कॉटन की लेस हुआ है उसका कलर फेड हो जावा है, पर इसका है ना फेड होने का कोई भी इशू नहीं होगा। पेवर का इसका दुपट्टा है 2.25 मीटर का। और इसके कलर मैं आप तो दिखा दी हूँ, सारे कलर का टच हैं। एक यो है इसका जामुनी कलर, एक इसका यो है मेहंदिया सा कलर जी, और एक बे इसका है यो पिस्ता ग्रीन कलर। कलर चार्ट इसके चार है और इसका रेट आप तो बता दूँ हूँ, फ्री शिपिंग 1800 रुपया में आपके घर तक फ्री शिपिंग। अगर कोई सी भाड़ने बे पसंद आया हो स्क्रीनशॉट करके मेरे व्हाट्सएप पे डाल दे। पेमेंट बेबे ऑनलाइन होगी, फोन पे गूगल पे, जैसे आप कर सको। आज की वीडियो के लिए बस बेबे इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।